ये आवाज किधर से आया? लगता है ये आवाज इसी फोन से आया। प्लीज मुझे बाहर निकालो, प्लीज मुझे यहाँ से बाहर निकालो। अच्छा तो तुम हो, हाँ, पर तुम हो कौन? मैं वायरस हूँ, प्लीज मुझे यहाँ से बाहर निकालो प्लीज। लेकिन मैं तुमको बाहर कैसे निकालूंगा? देखो वहाँ पे पासवर्ड आ रहा होगा, पासवर्ड है 786092। अभी इतना बड़ा आदमी। तुमने मेरी मदद की, मैं भी तेरी मदद करूंगा। बता तुझे क्या चाहिए? अबे तू अपनी मदद खुद नहीं कर सकता तो मेरी मदद घंटा करेगा। अबे तू बता तो सही, तुझे चाहिए क्या? अच्छा तो ठीक है, मुझे एक बंदूक दे। ये ले। अबे ये कौन सी गन दे दी? ये चलती भी है? हाँ। अच्छा रुको, मैं तेरे ही पे ट्राई करता हूँ। अबे नहीं, अबे नहीं, अबे नहीं। Run.